एस्पेक्ट्स। तो ग्रहों की ना कुछ दृष्टियां भी होती हैं, आपने ऐसा सुना होगा या नहीं सुना है तो आप जान लें। जैसे ग्रह की ना कोई, हर ग्रह की कोई दृष्टि भी होती है, जैसे हर एक व्यक्ति कहाँ देखता है। जैसे मैं हूँ, आई एम, वेयर कैन आई स्ट्रेट अवे, वेयर कैन आई लुक, द पर्सन ऑपोजिट टू मी, द पर्सन बैंग ऑपोजिट टू मी, वी ऑलवेज कीप द स्क्रीन इन फ्रंट ऑफ अस, नॉट साइडवेज, आई मीन द बेस्ट विजन इज इन फ्रंट ऑफ यू। सो एवरी प्लैनेट्स व्हाइट सफायर, किसी ने पूछा है, तो व्हाइट सफायर भी सफेद पुखराज भी गुरु के लिए होता है, इट इज ऑल्सो फॉर जुपिटर। नाउ ऑल प्लैनेट्स एस्पेक्ट सेवेंथ हाउस, आप जहां पे कोई ग्रह बैठा है, देखिए अभी मैं एक बार आपको स्क्रीन शेयर कर देती हूँ टू अंडरस्टैंड द प्लैनेटरी एस्पेक्ट। सभी को ये, इसको हम लग्न कुंडली कहते हैं। Yes, I can see. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Everybody can see ना? Thank you. Yes, ma'am. So if this is the lagna kundli, you tell me, this is how it can be, any sign can be your ascendant. You know by that time that the sign arising in the eastern horizon will be your ascendant at the time of birth. So that this is the ascendant. This is our ascendant. Now in this case, it is the ascendant. Now, already it has been explained, the Rashi lords have not been explained, but can you see that Saturn is over here? What their aspect is, every planet sees seventh house from where it sits. Jo grah jahan baitha hota hai, wo satvi drishti se. Kyunki dekhe, pehle ka, ye pehla ghar hota hai, ye dusra hota hai, teesra, chautha, panchwa, chhata, satwa, eighth, ninth, tenth, 11th and 12th. So any planet can see, somebody who's sitting in the first house can see bang opposite. In the seventh house, somebody who's sitting in the seventh house can see bang opposite. Somebody who's sitting, any grah, any planet, jo bhi grah dasham ghar mein baitha hai, wo apne se ekdam samne chauthe ghar mein baithe hue grah ko dekhta hai, chauthe ghar ko dekhta hai. Isi tarah se chauthe ghar mein baitha hua grah dasve ghar mein baithe planet ko bilkul seedha seedha dekh sakta hai. To yani har ek grah ki satvi drishti hoti hai. Every planet has got seventh aspect. Yaad kar sakte hain, रिमेंबर कर सकते हैं, मेमोराइज कर सकते हैं, मेमोराइज ही करना पड़ेगा. एवरी प्लैनेट हैज सेवेंथ एस्पेक्ट. सो आई एम सेइंग इन दिस केस, इफ सैटर्न इज इन 12th, इट विल हैव सेवेंथ एस्पेक्ट. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. सैटर्न इज एस्पेक्टिंग सिक्स्थ हाउस, यानी सातवें घर को, शनि छठे घर को देख रहा है सातवें दृष्टि से, ऐसा कहा जा सकता है. Yes, ठीक है, तो मैंने इसलिए ये स्क्रीन शेयर की थी, जस्ट टू शो यू. मंगल सातवें दृष्टि से कहां देखेगा? यस यशपाल जी बताइए. सॉरी, एक छोटा सा क्वेश्चन है, जो यहां जो 1, 2, 3 फोर्थ हाउस में बैठा हुआ मून, दैट्स इज, ये उसकी राशि. हां जी, ये उसकी राशि, उसकी राशि नहीं है, उसकी राशि नहीं है, ये उसकी उच्च की राशि. उच्च की राशि जो मून साइन हम जिसे कहते हैं. अच्छा, जन्म राशि. हाँ, व्यक्ति की जन्म राशि यही है, बिल्कुल. हाँ, यही अच्छा. क्लियर कर देते हैं, इस कुंडली में लगना क्या है, व्हाट इज द असेंडेंट इन द एक्वेरियस. कुंभ इज द असेंडेंट. यू आल्सो प्लीज पे अटेंशन एंड यू क्लियर योर डाउट. मून साइन इज टॉरस. वेयर एवर द मून इज देयर इन एनी हॉरोस्कोप, दैट इज द मून साइन. यू डोंट नीड टू कैलकुलेट इट बाय एनी मेथड. एज सून एज द हॉरोस्कोप कम्स इन फ्रंट ऑफ यू, यू कैन क्लियरली सी वेयर एवर द मून इज प्लेस्ड, इट इज मून साइन. In which sign is moon? That is moon sign. What is the sign in the first house? जो भी राशि पहले घर में पड़ रही होती है उसे ही लगना कहते हैं, उसे ही पहले घर कहते हैं. और सूर्य राशि कौन सी होती है? जहाँ सूर्य है, सिंपल सी बात है. Wherever the sun is placed, that is sun sign. तो sun sign, दो sun sign की बहुत importance नहीं बताई गई है वैदिक astrology में. In वैदिक astrology, sun is not given that much importance. Sun sign. But any which ways, the sun sign in this horoscope is Libra. What we see in newspapers is something else. That's all generic predictions. Okay. Yes. Thank you. So thank it is you, very ma'am. Easy to see through horoscope. All planets have seventh aspect. Sabhi grahon ki saatvi drishti hoti hai. Kyunki har koi grah samne to dekhi paata hai. Kuch grah mein bhi outerior grah, jo wo solar system ka diagram agar aapne dekha ho, main aapko isliye ye pura detail mein bata deti hu taki aapko yaad rahe. ये सूर्य होता है जो हमारा साइंस वाला सोलर सिस्टम का डायग्राम होता है, देन सूर्य के बाद कौन आता है? मरकरी. देन बोलते जाइए प्लीज, याद नहीं किसी को? वेनस. देन
अर्थ देन मार्स देन जुपिटर देन जुपिटर सैटर्न ठीक है ऐसे होते हैं ऑर्बिट्स और आप देखो भी अब इसका ऑर्बिट ही सैटर्न का इतना बड़ा होता है द ऑर्बिट इज ओनली सो बिग सबसे दूर है सैटर्न का ऑर्बिट इतना बड़ा है इसलिए तो उसको 30 साल लग जाते हैं पूरा चक्कर लगाने में मतलब ये छोटा सा तो ऑर्बिट है इसलिए उसका एक साल से भी कम में पूरा हो रहा है और वीनस का भी अर्थ से छोटा है ऑर्बिट जुपिटर का उसके बाद है 12 साल लगते पूरा चक्कर खत्म करने में ठीक है अब इसके अलावा ये जो अंदर जो अर्थ के अंदर वाले प्लैनेट्स है ना इनकी तो एक एक ही दृष्टि होती है सातवीं दृष्टि जो बाहर वाले प्लैनेट्स है ना याद करने के लिए मैं आपको बता रही हूँ मंगल गुरु और शनि की मार्स जुपिटर और सैटर्न आउटीरियर प्लैनेट्स भी इनको कहा जाता है सोलर सिस्टम के आउटीरियर प्लैनेट्स बाहरी ग्रह जो होते हैं इनकी दृष्टि जो है इनको तीन तीन दृष्टियां बताई गई हैं इनकी शास्त्रों में दे हैव गॉट मोर एस्पेक्ट्स आल्सो सी सन मर्करी वीनस दे हैव गॉट जस्ट वन एस्पेक्ट एक ही एस्पेक्ट होती है इनकी सातवीं मंगल जो होता है उसकी तीन एस्पेक्ट होती है देखो थ्री एस्पेक्ट्स 4, 7, 8 So 4 or 8 are the extra aspect. 4 and 8 are the extra aspects. Similarly, Jupiter, Rahu, and Ketu they have aspects 5 and 7, 5 and 9 extra aspects. Drishti. इनकी और भी पांचवी सातवीं और नवी दृष्टि गुरु की और राहु केतु की बताई गई है शनि की तीसरी और दसवीं एक्स्ट्रा में दृष्टि बताई गई ये आपको याद करना पड़ेगा दृष्टि वाला पार्ट मैम एक्सक्यूज मी जब हम राहु की जैसे आपने बताया एक्स्ट्रा दृष्टि बताई गई है जैसे हम राहु को देखते हैं तो देखेंगे कि राहु से 7th, 5th और 9th तीनों पे इंपैक्ट नहीं देखेंगे मैंने प्रैक्टिकल निकाल के रखा ना आपके लिए अब लगा के देखिए ताकि आपको याद हो जाए तो देखिए हाँ जी गुरु की कौन सी दृष्टि ये सबको स्क्रीन दिख रही है यस मैम गुरु इस कुंडली में यहाँ पे बारहवें घर में तो गुरु की कौन कौन सी दृष्टियां होंगी पांचवी सातवीं और नवी तो एक वहीं से गिनेंगे 1, 2, 3, 4, 5 गुरु इस कुंडली में चौथे घर को देख रहे हैं पांचवी दृष्टि से छठी सातवीं छठे घर को देख रहे हैं सातवीं दृष्टि से आठवीं और नौवीं आठवें घर को देख रहे हैं नवी दृष्टि से नौवीं दृष्टि से ओके ठीक है क्लियर केतु भी गुरु की तरह ही देख रहे हैं केतु कहाँ देख रहा है 1, 2, 3, 4, 5 दूसरे घर को देख रहा है 6, 7 चौथे घर को देख रहा है 8, 9 छठे घर को देख रहा है तो बाद में जब आप छठे घर को एनालाइज करोगे किसी भी घर को एनालाइज करोगे तो आप देखोगे इस घर में कौन बैठा है कौन देख रहा है समझे ना तो इसके लिए है ये फिर शनि की बात कर देते हैं तो शनि का भी बताया आपको गुरु का भी बता दिया केतु का भी मंगल का देख लीजिए मंगल की होती है 4, 7, 8 तो मंगल यहाँ है चौथी दृष्टि से कहाँ देखेगा 1, 2, 3, 4, 12 मैम हाउस को देखेगा या हाउस में बैठे हुए ग्रह को देखेगा हाउस देखेगा दोनों को देखेगा ग्रह को भी देखेगा वो जोडियक के पार्ट को कवर कर रहा है ना वो राशि को भी देखेगा मतलब ये कहेंगे कि मंगल की दृष्टि शनि के ऊपर है मंगल की दृष्टि बारहवें घर के ऊपर मंगल की दृष्टि गुरु के ऊपर है ठीक है तीनों बातें ओवरऑल देखेंगे मैम मतलब पूरा हाउस कंप्लीटली देखेंगे हम लोग पूरा हाउस कंप्लीटली देखेंगे बिल्कुल तो मंगल चौथी दृष्टि से यहाँ देख रहा है पांचवी छठी सातवीं दृष्टि से सेवेंथ एस्पेक्ट द सेवेंथ एस्पेक्ट ऑफ मार्स इज ऑन थर्ड हाउस थर्ड एंड द नाइन्थ एस्पेक्ट ऑफ सेवेंथ हो गई एट्थ एस्पेक्ट भी होती है उसकी द एट्थ एस्पेक्ट ऑफ मंगल मार्स इज ऑन फोर्थ हाउस ये याद करना पड़ेगा ये याद करना पड़ेगा तीन का याद करना पड़ेगा बाकी की सबकी सातवीं है सिर्फ गुरु राहु केतु की एक जैसी है 5, 7, 9 सात तो होती ही है 5 और 9 है 9 नंबर गुरु की राशि भी होती है ना उससे याद कर लो आप 9th गुरु की राशि भी होती है और तो 5 याद कर लो बस 5वें घर का कारक होता है कोई लॉजिक नहीं है इसका सिर्फ याद करने के लिए मैं आपको और शनि का देखो सातवीं दृष्टि होती है तो मैंने जैसे याद किया था 10-3 is also 7 तो तीसरी और दसवीं दृष्टि होती है मैम ये ऐसे भी हो गया कि सारे सीक्वेंस में 7 है फिर मैम 8, 9, 10 है पीछे फिर 8 का हाफ 4 है हाँ ऐसे भी याद करने का तरीका है कैसे भी करना आपको याद ही करना पड़ेगा दिस इज अ पार्ट ऑफ लाइव क्लास हेल्ड
You can join this course online with all live classes. Videos of each class will also be sent to you. Contact Mrs. Abha Bansal 9350508001.